ये जो है सच में कान फाड़ सकती है साइलेंसर हटाने के बाद में। लेकिन यार ये तो करके ही पता चलेगा, तो फटाक से वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर दबा देना और साइलेंसर हटाते हैं। गाइस जो साइलेंसर है वो यहाँ पर बाहर नहीं निकल पा रहा, किसमें फंसा हुआ है ये। और यहाँ पर जो बूसा का साइलेंसर है गाइस वो हाथ में आ चुका, अभी भी इतना गर्म है, बड़ी मुश्किल से हमने इसको ठंडा किया पानी वानी डाल के जैसे कैसे, अदरवाइज तो ये बहुत ही ज्यादा गर्म था। मतलब आवाज 4-5 गुना तो वैसे ही बढ़ गई। ओहो कान हिल गए। तो भाई साहब अब जो बाइक है उसको चला करके देख लेते हैं।